हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, एनएसटी। एनएसटी मतलब होता है नॉन स्ट्रेस टेस्ट। नॉन स्ट्रेस टेस्ट जो कि मोस्टली कब होता है, 3rd ट्राइमेस्टर में होता है। हम क्यों कर रहे हैं ये, टू चेक प्लेसेंटल ऑक्सीजन एंड फंक्शन। प्लेसेंटा की मतलब जो प्लेसेंटा का फंक्शन क्या होता है, ऑक्सीजन प्रोवाइड करना, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना, है ना। तो यही चेक करने के लिए हम एनएसटी कर रहे हैं। तो इस एनएसटी के थ्रू हम फीटल की हार्ट रेट चेक करते हैं। फीटल की हार्ट रेट इंक्रीज़ है या डिक्रीज़ है, ये डिपेंड करता है ऑक्सीजन लेवल पर। अगर ऑक्सीजन प्रॉपर है तो फीटल हार्ट रेट नॉर्मल रहेगी, ये हमारा नॉर्मल है। अगर कम है तो वो डीएक्सेलरेशन में, यानी कि ऑक्सीजन हमारा प्रॉपर नहीं है। ठीक है, ठीक है। तो एनएसटी क्या है, एक स्क्रीनिंग टेस्ट है, अ कंटिन्यूस इलेक्ट्रॉनिक मॉनिटरिंग ऑफ द फीटल हार्ट रेट। क्या सुन रहे हैं हम एनएसटी के थ्रू, फीटल की हार्ट रेट सुन रहे हैं, अलॉन्ग विद रिकॉर्डिंग ऑफ फीटल मूवमेंट, और फीटल मूवमेंट को रिकॉर्ड भी करते हैं। रिकॉर्ड करने को हम क्या बोलते हैं, कार्डियोग्राफी। कार्डियो मतलब हार्ट और ग्राफी मतलब हम उसको ग्राफ पे रिकॉर्ड करें तो वो क्या कहला रहा है, कार्डियोग्राफी कहला रहा है। देयर इज एन ऑब्जर्व association of FSHR acceleration with fetal movement which when present indicate healthy fetus। कहने का मतलब यही है कि एनएसटी जो होता है एक मशीन होती है, इस टाइप की एक मॉनिटर लगा हुआ होता है, और उस मॉनिटर से हमने बेल्ट अटैच, मॉनिटर लगा है और मदर से हमने बेल्ट अटैच कर रखी है ना। उसके थ्रू हम फीटल की मूवमेंट को सुनते हैं, और रिकॉर्ड भी होता है उस ग्राफ पेपर के ऊपर।